अरे भगवान, ये पागल लड़का अपने फोन के पीछे हरे गोभी को रखकर ऐसा करने लगता है जैसे मानो ये लड़का गोभी की खेती कर रहा है। मतलब गजब यार। और अब दोस्तों, ये पागल लड़का भी अपने फोन के पीछे संतरे को रखकर कुछ दूर जाकर ऐसा करने लगता है जैसे मानो ये लड़का संतरे के ऊपर सोया हो। मतलब अमेजिंग यार। और अब दोस्तों, ये पागल लड़का लड़की अपने फोन के पीछे कोल्ड ड्रिंक को रखकर ऐसा करने लगते हैं जिसका फाइनल रिजल्ट देखकर आप भी चौंक जाओगे। पर उससे पहले बड़े बड़े सेलिब्रिटी को तो सभी लोग लाइक करते हैं। एक माँ आपके लिए दिन भर मेहनत करती है, उसके लिए कौन कौन लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट में ये वाला इमोजी सेंड करता है। और अंत में ये लड़का लड़की कुछ ऐसा करने लगते हैं जैसे मानो ये लड़का कोल्ड ड्रिंक के ऊपर बैठा हो। मतलब ऑसम यार।